أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير تربیت کی غلطیاں ٹاکسک پیرنٹنگ یا اس کو آپ کہتے ہیں پوائزنس مسٹیکس یہ ہے ہمارا آج کا ٹاپک اور جو ہمارے نئے ساتھی ہیں ان کے لیے ایک چھوٹا سا ریمائنڈر کہ یہ آج کا لیکچر ہماری پی کے ٹرپ 22-23 کا ایک لیکچر ہے جس میں ہم نے اس سال جو تھیم چوز کیا ہے وہ کیا ہے قرآن کا مطلوب انسان ہر لیکچر کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں اس پوائنٹ کو نوٹ کرنے کی کہ قرآن ہمیں کیسا دیکھنا چاہتا ہے لوگوں اور معاشرے اور حالات اور خاندانوں کی مرضی کے تو بننے کی کوشش ہم کرتے ہی ہیں آج ہم بات کریں گے تربیت کی غلطیوں پہ حقیقت یہ ہے کہ والدین بننا اللہ کی رحمت اور نعمت آپ میں سے کون کون مائیں ہیں ہینڈ ریس کریں گے میں یہ نہیں پوچھوں گی کہ آپ میں سے کون بیٹی ہے کیونکہ میں سے ہر ایک بیٹی ہے بیٹی بننا تو ہر ایک کی قسمت میں ہے الحمدللہ لیکن ہر ایک ماں تو نہیں ہے نا باپ بھی نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی رحمت ہے کہ وہ انسان کی زندگی میں وہ وقت لائے جہاں انسان اپنی کمیاں دور کرے ماں بننا یا باپ بننا بہت بڑی نعمت بھی ہے رحمت بھی ہے اور خاص طور پہ اسلام میں جو ماں اور باپ بننے کا کانسیپٹ ملا ہے وہ کیا ہے بیفور میرج اور آفٹر میرج ہم نے اپنے گناہگار کانوں کو آج اس بات کے لیے بھی متوجہ پایا ہے باہر کی دنیا سے تعلق ہے پچھلے 20-22 تقریباً 22 ایئر سے باہر ہوں آتے گھومتے جدھر ادھر یعنی آج باہر کی دنیا نے بچے کے اسکول کے فارم ہوں یا کوئی اور فارم ہو اس میں سے یہ نام بھی نکال دیا پہلے تو یہ کہتے تھے نا کہ باپ ہے کہ نہیں اب دو تین چوائسیز دی جا رہی ہیں اس وقت کی دنیا میں صرف ایک درد کے ساتھ بات کر رہی ہوں آپ کے لیے شاید اتنی انٹرسٹنگ بھی نہ ہو ہمیں پتہ ہے کہ مسلمان ہونا یعنی والدین بننا شادی کے بعد ہے اسلام نے شادی کے بعد ماں اور باپ بننے کے کانسیپٹ کو اتنا پاک اور اتنا پاکیزہ بنا دیا کہ ہمارے پاکستان جیسے خوبصورت ملک سمیت دنیا کے کسی مسلمان ملک میں اس کا آج بھی تصور نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی لڑکی شادی سے پہلے ماں بن جائے یا کوئی لڑکا اللہ نے بی بی مریم کو یہ اعزاز بخشا تھا اور ختم اور وہ تنہائی میں ایک فرشتے کو انسان یا مرد کی صورت میں دیکھ کر کتنا گھبرا گئی تھی یہ واقعہ آپ سورۃ آل عمران سورۃ مریم اور کئی جگہ پڑھتے ہیں چلیے پہلی سوچ آج کہیں وقت کے رجحان نے یا غیروں کی تقلید نے یا ماڈرن بننے کے شوق نے ہماری بچیوں کو شادی سے پہلے ماں بننے پہ مجبور تو نہیں کر دیا میں کبھی اس کا تصور بھی نہ کرتی اگر مجھے میری فرسٹ ہینڈ ساتھی ہمارے پاس ڈاکٹرز کی ایک کثیر تعداد ہے ماشاءاللہ ڈفرینٹ جگہوں پہ تو انہوں نے مجھ سے یہ ایک اپنی پرسنل سٹنگ جو انہوں نے میرے ساتھ رکھی تو اس میں اپنے مسائل پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بینگ اے میڈیکل پروفیشن ہمارے کچھ ایشوز ہیں تو آپ ہمیں الگ ٹائم دیں بڑی چھوٹی سی ایک محفل تھی نجی تو اس میں ایک ڈاکٹر نے یہ سوال کیا تھا کہ اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے کس کے ابارشن
आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ला तक्तुलु औलादकुम कभी का खशियत इमलाक, और कहीं कुछ दो तीन वजूहात थी। तो मैंने कहा ये तो बड़ा आम बात है, इसमें तो कोई शक नहीं, एक दिन का भी अगर हमल है तो शौरी तौर पे उसको ज़ाया नहीं कर सकते। उन्होंने कहा हम ये नहीं पूछ रहे, ये तो अल्लाह का शुक्र है हमें पता, और कुरान पढ़ी भी थी उनको पता था। मैंने कहा फिर आपका सवाल क्या है? वो सवाल बड़ा अजीब था। उन्होंने कहा कि जब कोई माँ अपनी कुंवारी बच्ची को हमारे पास लेकर आए और हमें फोर्स करें इसका अबॉर्शन करो, फिर क्या करें? यानी आप उन मासूम डॉक्टर्स का सवाल समझिए। फिर मैंने उस वक्त समझा कि हर प्रोफेशन या हर सोर्स ऑफ इनकम में कुछ ना कुछ फितने ज़रूर होते हैं। उन्होंने कहा कि हमें भारी रकमें ऑफर की जाती हैं राजदारी के वादे के ऊपर, और फोर्स किया जाता है कि इस बच्चे को अबॉर्ट करो। और जब हम कहते हैं कि इस्लाम में बच्चे को अबॉर्ट करना इसकी इजाज़त नहीं, वो कहती हैं ये आम हालात है, मियाँ बीवी के बच्चे शादीशुदा, तो यहाँ इस बच्चे को लेके फिरेंगे हम? क्या मतलब है, एक नाजायज़ बच्चा फैलेगा? अब आप मुझे बताइए। और ये सवाल मेरे गुनाहगार कानों ने पाकिस्तान में सुना, बाहर की दुनिया में कोई सवाल नहीं, इट्स ओके। फिर तो उन्होंने मजहब के नाम पर तो छोड़ दीजिए, अब उन्होंने ये नाम लिख दिए, बच्चा जब अपना फॉर्म फिल खुद तो नहीं करता, या अगर कोई करे, यू हैव पेरेंट्स, यू हैव टू मॉम्स, यू हैव टू पापास, दे आर मैरिड और नॉट, वट एवर। एक औरत चार चार रंग के बच्चे लेके फिरती है, मुख्तलिफ कल्चर की शक्ल के बच्चे हैं। किसी को मिली एक औरत ट्रेन में थी, तो वो समझी कि ये कोई डे केयर का काम करती है, वहाँ आम है ये बात फॉस्टरिंग और किड्स केयर, तो वो समझी कि ये किसी स्कूल या इंस्टीट्यूट की तरफ से बच्चों को लेके निकली है, क्योंकि कोई बच्चा दूसरे से नहीं मिलता था। लेकिन जब बातचीत हुई तो कहने लगी यस दीज आर माई किड्स। खुद वो अफ्रीकी थी औरत, बच्चे कई रंग के थे, तो इसने कहा आउट ऑफ इंटरेस्ट उसने कहा कि ओके तुम्हारे सारे बच्चे मुख्तलिफ हैं तो तुम्हारे हस्बैंड की क्या कौमियत है? कहेंगे नो मैंने अभी शादी नहीं की। क्यों? कहती आई डिडंट गेट एनी मैन, अभी तक मुझे शादी के काबिल कोई मर्द ही नहीं मिला। तो ये बच्चे कौन है? ये अब आपको मुझे भी पता है। तो लिखिए वालदैन बनना अल्लाह की रहमत और नेमत है, शर्त एक है कि ये आउट ऑफ वेडलॉक ना हो। हमारे बच्चों के ऊपर जो आने वाले दौर में बहुत बड़े फितने आ रहे हैं, शुक्र अल्लाह का करती हूँ ये तकरीबन 2 माह होने वाले हैं मुझे आए हुए, 2 से कुछ कम ही है, 2.5 माह हो गए तकरीबन। शुक्र है मैंने इस पूरे 2.5 माह में इस मौजू पे मुझे बात करने का मौका ही नहीं मिला। यूरोप का इस वक्त ये हिट टॉपिक है, कनाडा में, अमेरिका में इस मौजू पे बात करना बैंड है, सारे यूरोप में बैंड है, पूरी दुनिया को इस वक्त रंग बिरंगे झंडों और कौसो कजा के रंगों में भर दिया गया। इतना हसीन बनाकर कौम लूत के फेल को पेश कर दिया गया कि कल आपके मेरे बच्चों ने मानना भी नहीं है। सहाबा कराम जो कुरान के बारे में कहते थे कि अगर कुरान में कौम लूत का तस्करा ना होता ना तो हम मानते ही ना कि ये फेल हो भी सकता है, यानी ये इतना गैर फितरी फेल है। देखे ना आप चाय का घोंट भरने की बजाय कान में चाय डाल दें तो बेतुकी बात है। अल्लाह ने जिस्म का हर उस बनाया उसका एक तरीके, कान सुनते हैं, आंखें देखती हैं, जुबान चखती है ना, लेकिन जब एक इंसान फितरत के रास्ते ही बंद कर दे तो क्या हो। और आज आपके न्यूबॉर्न बेबीज से शुरू करके जेंडर का लफ्ज खत्म, अब नो मोर ब्लू एंड पिंक बेलून्स। आपको पता है कि अब बर्थ सर्टिफिकेट पे अब जो रूल्स पास हो रहे हैं दुनिया में वहां से बेबी बॉय और बेबी गर्ल का नाम मिटाया जा रहा है। नहीं जेंडर नहीं, बच्चा बड़ा होकर खुद डिसाइड करेगा मेरी क्या जेंडर है। जी मैं आपको आज खबर दे के जा रही हूँ, 5 से 10 साल बाद यहाँ भी कसरत से होगी और ढके छुपे इधर भी खाते खुले हुए। फैशन पहुंच गया, चार्ली परफ्यूम पहुंच गया, बाहर आम मार्क्स एंड स्पेंसर के कपड़े पहुंच गए, तो क्या उनके अफकार और नजरियात नहीं पहुंचेंगे? जबकि अब हाथों में गैजेट मौजूद है, पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। तो अपने बच्चियों और बच्चों की इज्जत की हिफाजत करें। अगर आज मेरा ये लेक्चर को यंग बच्चियां सुन रही हैं और वो ये सोचकर कि आए जरा हम अपने माँ बाप की गलतियां तो देखें, उनका हक है सुनना, मैं कहूंगी सुनवाइए, तो उनको इसमें एक चीज खुश होने की मिल रही है, अल्लाह का शुक्र कीजिए और बी थैंकफुल टू योर पेरेंट्स कि वो शादीशुदा हैं। शादी के बाद आप पैदा हुई उनकी, और ये अब कोई बहुत बुरी बात नहीं रही कि बच्ची शादी के वक्त प्रेग्नेंट हो। ऐसे निकाह हो रहे हैं, लोग हमसे सवाल पूछते हैं निकाह हो जाता है प्रेगनेंसी में, क्योंकि फिर उसके बाद माँ बाप के पास और कोई चारा नहीं रहता कि अब इनकी शादी कर दो, शादी कर दो फिर जाए जिधर जाते, इनके हराम को हलाल में बदल दो। ये हो रहा है, ये आज नहीं, ये बहुत पहले का, लेकिन अब फैल रहा है। कोरोना खत्म हो गया ना, कभी कभी उसकी आवाजें फिर उठती है ना, तो ये कोरोना से ज्यादा खतरनाक बीमारी है। तो अल्लाह का शुक्र है कि हम सब भी शादी शुदा कपल के बच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे चलते हैं तो कुरान की एक आयत सूरह तूर 21।
इस एक आयत को पढ़कर तो बस दिल करता है कि फैमिली बॉन्ड इतना हसीन हो जाए। जैसे अभी मैं आई और सिस्टर उस वक्त अपने घर की शेयरिंग कर रही थी ना, कि कुरान के सफर के बाद जो सबसे खूबसूरत चीज हुई है वो घर में सुकून है, और बच्चे, शौहर, बीवी सब एक ही रुख पे चलने लगे। उसी की जरा अगली तस्वीर देखिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतुहुम बीईमानिन, और जो लोग ईमान लाए। आप सब की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह आप सब ईमान वालियां बैठी हैं, और मेरा गुमान है कि अल्लाह ने आपको ईमान की बदौलत ही यहाँ बुलाया, क्योंकि कुरान सुनने का शौक पैदा नहीं होता। यानी आप सबका इधर इस बात को सुनने के लिए आना इंशाल्लाह आपके ईमान की गवाही है, और अल्लाह आप मेरा गुमान आपके हक में और आपका मेरे हक में बेहतर से बेहतरीन रखे। मैं चाहती हूँ कि सिर्फ एक आयत, मेरी आदत है कि मैं इस तरह के पब्लिक दरसों में भी चिखाती जरूर हूँ लोगों को कुरान की तफसीर का टेस्ट, क्योंकि वो माहौल और होता है जब कागज कलम लेकर सुफैस का उसमें स्टूडेंट्स बैठकर कुरान सुनते हैं। लेकिन चलिए, आपका किसी का शायद आज एक आयत को हल्का सा समझना इस बात की दलील बन जाए कि अब आपको पूरा सुनना है। तो इस आयत में देखिए, वल्लज़ीना आमनो, शुरू में वो है, और वो अक्सर अत्फ की होती है, पिछली बात से ताल्लुक। जैसे आप उर्दू में भी बोलते हैं जमीन व आसमान, तो बीच में वो होती है ना, ये बात है, सुबह हो शाम, तो इसका मतलब कि पीछे कोई बात। क्या? अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, दोज़ हू बिलीव, वत्तबअतहुम, और उनकी पैरवी की। इस लफ्ज को देखिए, और आप में से वो माए, जैसे अभी मैंने नाम भी लिया एक माँ का, जो अभी से अपने बच्चियों और बच्चों को अपने साथ लगा चुकी है, ये उनकी बातें। क्या किया? तबिया कहते हैं ना, ताबा आइन, आप दो लफ्ज सुनते हैं, इत्तबाए रसूल और इताते रसूल, ये इत्तबा है। इताद क्या होती है? तौन से, खुशी से अल्लाह के नबी की बात मानना, जो हुक्म उन्होंने दिए उसको खुशी से मान लीजिए। लेकिन इत्तबा क्या है? कहा भी कोई नहीं, बस आपको कुछ करता देखा साहबा ने तो वही करना शुरू कर दिया। जैसे मशहूर वाकया आप इसके सुनते होंगे इस मौजू में, कि अल्लाह के नबी सल्लम ने नमाज के दौरान जूता उतार दिया, क्योंकि इब्तदान लोग नमाज जूता पहनकर पढ़ लेते थे, तो साहबा ने भी उतार दिए जूते। जब सलाम फेरा तो अल्लाह के नबी ने पूछा कि मेरे पास तो जिब्राइल आए थे और उन्होंने मुझे खबर दी कि आपके जूते में कोई गंदगी लग गई है, तो लिहाजा नमाज के वक्त जूता अलग कर ले, तुम लोगों ने क्यों उतार दिए? उन्होंने कहा हमने सोचा भी नहीं, आपको उतारते देखे तो हमने भी उतार दिया। शायद ये वाक्या तो आप में से कुछ ना ही सुना हो, एक वाक्या आप सब ने सुना हुआ है, سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَاللَّهُ مَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا، عن قریب نادان لوگ کہیں گے کہ کس چیز نے ان کو قبلے سے بدل دیا جس پر یہ تھے، تبدیلی قبلہ۔ سب سن چکے ہیں نا یہ واقعہ، دوران نماز رکوع کی کیفیت میں قبلے کی تبدیلی کا حکم، اور چھوٹی چینج نہیں تھی کہ اس کی جگہ ایسے یا ایسے، پورا فرنٹ بیک یعنی 180 کا درجہ، औरतों की जगह मर्द और मर्दों की जगह औरतें हो गए। जैसे आपका रुख है उसकी जगह मैं चली जाऊँ और मेरी जगह पे आप बैठ जाएं। ये इत्तबा थी। अल्लाह हमें नबी की इत्तबा की भी और इताअत की भी तौफीक दे। अभी इस वक्त वो मौजू नहीं, कुरान का लफ्ज देखिए, वत्तबअतहुम, तीन लफ्ज हैं ये। किसने पैरवी की? उनकी ज़ुर्रियतुहुम, उनकी औलादों ने। असल में यहाँ गलती है वालदैन की, बच्चे फितरतन अपने माँ बाप की पैरवी करते हैं। हत्ता कि आपने देखा होगा कि घर में छोटे छोटे बच्चे जब खेलने की उम्र में आते हैं ना, तो माओं के जूते पहनती हैं बच्चियां, अब्बा की टोपी रखता है सर पे छोटा सा बच्चा, उसको बड़ा बनना है। ये बच्चा अपनी खामोश जुबान से बता रहा होता है कि मैं अपने बाप जैसा बनना चाहता हूँ। बेटी बता रही होती मैं अपनी माँ की तरह की बननी चाहती। माँ बाप के किबले सीधे कर लीजिए, औलादों के किबले खुद बहुत मुड़ जाएंगे। आपको मुझे बड़े होकर कौन सी नमाज पढ़ने का हुक्म दिया अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए? सल्लू कमा रही तुम होनी वसल्ली, सब जानते हैं ना, ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ता देखते हो। हमारा यही दीन है ना कि नबी सल्लम से बिल्कुल मिलती हुई नमाज हो। सवाल ये है कि नमाज का हुक्म तो 7 साल की उम्र में आ गया, 10 साल तक थोड़ी थोड़ी कर करा के आदत डाल दो तो 10 साल से नमाज पढ़ो। अब सवाल यह है कि बच्चा 10 साल की उम्र में नबी को कैसे देखे और नबी की हदीसें कैसे पढ़े? जैसे हम पढ़े नबी को देखकर नमाज पढ़ते हैं ना, या उनके तरीके से सीखते हैं नमाज नबी। हमारी वेबसाइट पे 2 तरह की रिकॉर्डेड मौजूद है, एक पुरानी थी, एक रिसेंटली हमने 2 साल पहले दोबारा पढ़ी बुक,
कि नमाज ऐसे पढ़ो जैसे, अब बच्चा नमाज कैसे पढ़ेगा जैसे माँ पढ़ती है, तो बच्चा अपनी जुबान में ये कह सकता है नमाज पढ़ो ऐसे जैसे अपनी माँ को पढ़ता देखो, बाप को पढ़ता देखो। आज हमारी उम्मत को जो चार पांच फिरकों में बांट के उसके फिर आग 72 फिरके बना दिए ना, उसमें मेजोरिटी में नमाज है वजह, कोई ऐसे नमाज पढ़ता है कोई ऐसे पढ़ता है, उसको साइड पे करते हैं। इस वक्त देखिए औलादें उनकी पैरवी करती है, भी ईमान है, किसी भी दर्जे का ईमान हो। यहाँ एक जुमला लिखिएगा, अगर माँ बाप का ईमान सहाबा और सहाबियत जैसा होगा ना, तो उम्मीद कीजिए कि बच्चों का ईमान ताबईन जैसा होगा। और अगर माँ बाप का ईमान जरा सा कम होके ताबईन के ईमान पे आता है, तो फिर बच्चे तबा ताबईन के तौर पे आएंगे, यानी बच्चे कुछ एक दर्जा पीछे ही होंगे, क्योंकि शम्मा से जितनी दूरी होती है उतनी रोशनी कम होती जाती है। हम अपने बच्चों को अगर अपने साथ नहीं लेकर चलेंगे, और ये अगर मैं आगे वैसे पॉइंटर में आपको देने वाली हूँ, लेकिन आप अपनी गिनती खुद गिनिए, पहली गलती जो आज तरबियत की गलती में आती है वो क्या है, कि वो माँ बाप जो खुद तो ईमान के दर्जों में बढ़ने लग जाते हैं किसी भी सूरत में, एक तो उम्र का तकाजा भी है, जवानी का मच मर जाता है 40 साल के बाद, जज्बात ठंडे पड़ जाते हैं, रोजी रोटी में पढ़कर बहुत सारी खुराफात मर्दों से भी निकल जाती हैं, औरतें भी वो जवानी ढली, फिगर खराब हुआ, घरदारी में पड़ी तो काफ़ी चीज़ें निकल गईं, जवानी में जो गाने सुनते थे अब उसमें सुन के रोना ही आना है, छूट जाता है ना। लेकिन बच्चों को कुछ नहीं कहते, और कहते भी हैं तो ऐसे अंदाज से कहते हैं कि जो नहीं कहना चाहिए था। तो इधर से बस इतनी सी बात नोट कर लीजिए कि अगर आप अल्लाह के रास्ते की तरफ चल पड़े हैं ना, तो बच्चों को पीछे ना छोड़ें। आज वो बच्चे जो हमारे साथ दीन के सफर में आगे बढ़ेंगे, वो बच्चे जो बापों के साथ मस्जिदों में जाएंगे, वो बच्चियां जो माओं के साथ दीन सीखने जाएंगी, इंशाल्लाह वो जन्नत में भी जाएंगे। जरा सा एक तसव्वुर कीजिए, ऐसी बस समझाने की खातिर आपको कोई इनवाइट करे, बहुत खूबसूरत महफिल, और आप वहां गए तो वहां के माहौल से आप हैरान खुश, खाने देखे बर्तन देखे आंखें खुली, कौन याद आता है, प्यारे याद आते हैं। जिस उम्र में भी आप हैं, चूंकि औलाद का टॉपिक है ना, तो बच्चे याद आते हैं। मैंने देखा मासियों को भी आपको मिठाई दो ना तो खाती नहीं है, वो लपेट के रख लेती हैं, मैं जी घर जाके बच्चों के साथ खाऊंगी। जिन बीवियों को शोहरों से प्यार होता है वो कहती हैं आप मुझे साथ दे दें, मैं अपने मियाँ के साथ बैठ के खा लूंगी। ऐसी है ना, तसव्वुर कीजिए कि हम सब जन्नत में पहुंच गए, बल्कि एक वाहिद के सीगे पे बोलिए कि आप जन्नत में पहुंच गई और बच्चे वहां आए नहीं, क्या बनेगा। अगर आप जन्नत में पहुंच जाएं और आपके सारे नहीं कोई एक बच्चा पीछे रह गया, वल्लाह ही क्या वो जन्नत जन्नत लगेगी। देखिए प्यारों के बगैर खुशी दुख से भी ज्यादा दुखी लगती है। परदेश में रहने वालों से कभी पूछिए कि खुशियों के मौके पे वो ज्यादा रोते हैं क्योंकि अकेले होते हैं। गम में बंदा फिर भी फितरत के सहारे अल्लाह से ताल्लुक जोड़ लेता है, खुशी नहीं अकेले बर्दाश्त होती। अल्लाह ने इसकी दलील भी कुरान में दी है कि जब असहाबुल यमीन को दाएं हाथ में नामा अमाल मिलेगा तो क्या करेगा, हाउ मुकरऊ किताबिया, जाके लोगों को दिखाएगा हाउ मुकरऊ किताबिया, लोगों देखो देखो मेरा नामा अमाल, मैं पास हो गया, मैं फर्स्ट आ गया। तो औलाद के बगैर जन्नत जन्नत नहीं लगेगी। हम सब अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें, हमारी औलादों, हमारे वालदैन, हमारे शोहरों और हमारे सारे प्यारे अजीजों अकारिब के साथ जन्नतों में जगह दे। आज दुनिया में इसकी कोशिश करनी है। खैर आप जन्नत में गई और आप सब जानती हैं कि जन्नत के 100 दर्जे हैं ना, ये भी हदीस सुनी होगी आपने। आप जन्नत में गई और वाकई आपको बच्चे नहीं दिख रहे, अब आप जन्नत में किस दर्जे पे गई, ऐसे मैं आप पे तो अच्छे ज्यूम कर लेती हूँ, 100वां ना भी कहूँ मुबालगा ना हो जाए, 90th यानी 100 में से 90 नंबर आ गए, आप 90 यानी 90 स्टार जन्नत में पहुंच गए और आपको वहां बच्चे नहीं दिख रहे, अब आपको फिक्र हो गई, अब अल्लाह सुब्हान अल्लाह से क्या कहेंगे, अल्लाह ताला बच्चे किधर है, अल्लाह को तो पहले ही पता है। फरिश्ते कहेंगे ऐ माँ तेरे बच्चे जन्नत में ही है, लेकिन वत्तबा तुम जरूरी है तुम भी ईमान, उनका ईमान थोड़ा था तुमसे, या आप ग्रामर की इतनी बारीकी है कि मैं उलझना नहीं चाह रही आपको, उलझाना भी नहीं चाह रही, ईमान का लफ्ज नकिरा में आया, थोड़ा ईमान था बच्चों का, गुना ज्यादा थे कहले, लेट सी वो कहेंगे कि वो 40 स्टार जन्नत में है, आप है 90 स्टार, वो है 40 में। पहले तो आपकी
सांस में सांस आएगी, अल्हम्दुलिल्लाह है अंदर ही। जैसे ट्रेन में कोई सवार हो जाए ना पहली बोगी में, और उसको पता चले कि आखिरी में पहुंच घुस गया और ट्रेन चल गई, तो कि कोई बात नहीं अंदर ही अंदर से आ जाएंगे, लेकिन अगर कोई सवार ही ना हो तो फिर आप तो उतर जाएंगे, है ना। अच्छा, अब आपको पता चलता है कि आपके बच्चे 40th स्टार जन्नत में। अब आप अल्लाह ताला से कहेंगे, अल्लाह ताला आपने एक वादा किया था, और वो क्या, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसकुम वलकुम फीहा मा तद्दउन, कि जन्नत में मन चाही चीजें मिलेंगी। अल्लाह ताला मैं ख्वाहिश करती हूँ, क्या क्या मैं अपने बच्चों को मिलने जा सकती हूँ? दुनिया में भी तो हर बच्चे के साथ तो नहीं माँ बाप रह रहे होते ना, तो मैं जरा अपने बच्चों को 40th स्टार जन्नत में जाके मिलूंगी? जवाब क्या मिलेगा भला, यस नो, क्योंकि ये जुल्म होगा। देखिए, जन्नत के बेसिक रूल्स हैं, उसमें से एक रूल है, जन्नत की जो नेमत जिस आंख ने देख ली या उसको मिल गई वो वापस नहीं आएगी, उससे ली नहीं जा सकती। दूसरी बात है, फमई यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, मैं आपको इसकी मिसाल दे देती हूँ, फौरन समझ जाएंगे। सफर किया आप लोगों ने कभी? बहुत सारों ने किया माशाल्लाह। मोस्टली हम किस क्लास में सफर करते हैं? इकोनॉमी में। मैं तो इकोनॉमी क्या, उसकी भी बिल्कुल सस्ता तरीन टिकट हम लेते हैं, कि बस खड़े होके ना जाए, बस आखिरी कीमत जो सबसे चीप टिकट है वो दे दें हमें। अब उसी जहाज में फर्स्ट क्लास टिकट भी होते हैं, बिजनेस क्लास भी होते हैं। माँ बाप हैं फर्स्ट क्लास में, बच्चा है इकोनॉमी में। अब जहाज वालों से कहते हैं कि मैं पीछे जाकर इकोनॉमी वाली सीट पे बैठ जाऊं, तो कहेंगे नो, क्यों, आपके साथ जुल्म हो रहा है, आपने हमें 10 गुना महंगे टिकट के पैसे दिए हैं, तो नहीं जाने दिया जाएगा, ये असूल समझे। हाँ, लेकिन हम एहसान करते हैं, और एहसान क्या है, अल्लाह ताला कहेंगे कि आपके बच्चों को मैं ऊपर बुलवा के आपसे मिलवा देता हूँ। सिर्फ समझने की बात है, ऐसे कैसे होगा, जो भी होगा अल्लाह को पता। आप तो और भी खुश हो जाएंगे, अच्छा बच्चे मेरा महल देखेंगे, मेरा कासल देखेंगे, ये होगा वो होगा। अब आप इंतजार कर रही हैं अपने बच्चों का, अल्लाह 40वें दर्जे से ऊपर उठा के ना, तो 90वें दर्जे पे आपके बच्चों को लाएगा। अब वो फिर जो होगा वो तो होगा ही ना, खुशी होगी। उसका तस्करा है अगले लफ्ज में, अलहकना बिहिम ज़ुर्रियतहु, हम इनकी औलाद को इनके साथ मिला देंगे। यानी बच्चे जाकर हाई दर्जे में देख लेंगे, इकोनॉमी से उठाकर बच्चों को बिजनेस क्लास में भिजवा दिया गया। अब बच्चे आ गए, आप मिल गए उनसे, अब आपके दिन में अगला सवाल क्या होगा, भला कितनी देर के लिए आए हैं, इजाजत कितनी मिली है, ऐसी होता है। यानी आप अगर आगे सफर करें तो पीछे जा सकते हैं, खड़े होकर थोड़ी देर बात करके वापस आना पड़ेगा, या पीछे से कोई आगे आ भी जाता है तो आना पड़ेगा आपको। अल्लाह ताला फिर अपना असूल ले आएंगे कि अब आपके बच्चों ने चूंकि 90वें दर्जे की जन्नत देख ली है ना, तब हम आपको अलहकना, ये जो इल्हाक है ना, इल्हाक है पाकिस्तान और इस तरह के लफ्ज सुनते हैं ना, लाहिका, अल्लाह कहते हैं अब इनके बच्चों को इनके साथ ही रख दो, इनको स्टूडियो दे दो, कमरे की जगह इनको पैकेज दे दो, और अब बच्चे माँ बाप के साथ ही रहेंगे। क्यों, वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शय, और इनसे इनके अमल में कुछ कमी नहीं करेंगे। यानी ये नहीं कि बच्चे आए हैं तो अब माँ बाप की चीज़ों में से कुछ निकाल के बच्चों को दे दो, लो मेरा बेड शेयर कर लो, मेरी ये चीज़ें तुम यूज़ करो, नहीं, अल्लाह बच्चों को लग देगा। और आखिरी जुमला देखिए आयत का, कुल उम्रियम भी माँ का सबर रहीम, हर आदमी इसके बस जिसने कमाया, वट एवर ही अर्न्ड, वो उसके बदले में प्लेज्ड है, गिरवी है। यानी आप और मैं अपने आमाल के मुताबिक दर्जे पाएंगे। अब ये एक बड़ी सेंटिमेंटल सी आयत है, खुलासा क्या निकला कि वो औलादें जो दुनिया में माँ बाप के जितनी नेक ना भी हो सकी, लेकिन उन्हीं के रास्ते पे चलती गई, उन्हीं के स्टेप्स को फॉलो करती गई, कुछ कमी बेशी भी होगी ना, तो अल्लाह फिर माँ बाप को नीचे नहीं, बच्चों को ऊपर ले आएगा। खुश हो रहे हैं सुनकर? आप ऐसे कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि ये कैफियत आपके साथ हो, वो हाथ खड़ा करें, ऑलमोस्ट सारे चाहते हैं। मैं अपनी राय दूं, मैं तो नहीं चाहती। क्यों भाई, कोई जवाब देना चाहता है? मैंने ये सवाल एक तकरीबन 11-12 साल का बच्चा था उससे किया, यही वाक्या सुनाकर। तो मैंने उससे पूछा कि बेटा डू यू वॉन्ट कि इट विल हैपन विद यू, तो उसने कहा कि नो आई डोंट वॉन्ट। मैंने कहा क्यों, कहने लगा आई फील बैड, आई वुड लव कि आई शुड बी इन 90th फ्लोर, मैं 90th दर्जे की जन्नत में हूँ, मेरे माँ बाप मेरी वजह से ऊपर आए, समझ आए, मैं ये चाहूँगी।
कि अल्लाह मेरे बच्चों को दीन में, ईमान में, अमल में, तकवा में, वरा में, खशियत में, तवक्कुल में मेरे से आगे कर। ये तो बात ये शो कर रही है कि बच्चे भी ईमान थे, थोड़ा ईमान था उनका। हालांकि दिन रात हमें एक दुआ मांगने की जरूरत है, खास तौर पे आजकल के फितनों में, कि रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिन व जअलना लिलमुत्तकीना इमामा। तो अपने बच्चों को अपने से नेक बनाना और नेक देखना, ना सिर्फ यह कि ये हमारी ख्वाहिश होनी चाहिए, ख्वाहिश तो है, कोशिश भी होनी चाहिए और उसके लिए तैयारियां भी करनी पड़ेंगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हम ईमान के दर्जे तय करने लग जाते हैं तो हमें फिक्र तो लग जाती है। आज मैं जिन माओं को अपने जहन में रख के बैठी हूँ ना, ये वो माएँ हैं जो दीन सीख चुकी हैं या सीख रही हैं, और बल्कि अब कुछ आगे सर्व भी कर रही हैं। दिन ब दिन हमारा अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक बढ़ना शुरू हो जाता है, लेकिन क्या वजह है कि हमारे अपने बच्चों से ताल्लुकात बिगड़ने शुरू हो जाते हैं, हम अपने बच्चों के लिए अनटॉलरेटेबल हो जाते हैं, वी आर नॉट अंडरस्टैंडिंग मॉम्स नाउ। हमारे बच्चों को हमसे शिकवे शुरू होते हैं, हस्बैंड को आज मैं नहीं छेड़ती, दुआ करें मैं हस्बैंड की कोई बात ना ही करूँ, आज माँ बच्चों ही की बातें कर लेते हैं तो कुछ ना कुछ बीच में आ ही जाएगा तस्करा, लेकिन माँ बाप और बच्चे दोनों को कहें, कभी माँ आगे होती है दिन में, कभी बाप होता है, कभी दोनों माशाल्लाह आगे होते हैं। तो बच्चों को हम कैसे अपने साथ लेकर चलें, खास तौर पे वो माएँ जो दीन को सीख के वाकई हलाल हराम का फ़र्क जान जाती हैं, उनको नाफरमानी और फरमाबरदारी का फ़र्क समझ आ जाता है। ये ऐसे कि जैसे पानी है ना मेरे सामने तो साफ है तो मैं पी लूँगी, लेकिन अगर अंदर किसी ने इस पानी में से मक्खी डलती देखी हो और फिर किसी ने उसको निकाल भी दी हो, वो तो नहीं पिएगा इस पानी को, गो के ये पानी बिल्कुल साफ है। हकीकत यह है कि जब हम कुरान के आईने में खुद को देखते हैं, कल दोपहर का लेक्चर था हमारा फोटोबास में, आप बाद में वेबसाइट पे सुनिएगा कुरान के आईने में, तो उसमें ये बात की थी कि क्यों माएँ जजमेंटल हो जाती हैं। आप यंग बच्चियों को गिला होगा कि अम्मी बहुत टू मच हो गई हैं, अम्मी बहुत तनकीद करती हैं, अब अम्मी ये नहीं पहनने देती, ये नहीं लेने देती, खुद तो सब कुछ कर लिया, अपने तो सारे अरमान पूरे कर लिए, अपने तो सारे चाव पूरे कर लिए, हमें नहीं आने दिया, कहते हैं कुछ लोग। उसकी वजह ये है कि हमें कुरान देर से मिला। आप में से कुछ ऐसी बहनें हैं कि जिनके बच्चे अभी 4, 5, 6 साल की एज के हैं, वो हैंड रेस करें, वो आई नहीं होंगी क्योंकि उन्होंने छोटे बच्चों ने उनको आने नहीं दिया, थोड़े से हाथ खड़े हैं। याद रखिएगा, छोटे बच्चों की माओ को अगर कुरान मिल जाए तो उनके बच्चों के साथ जो मामलात बड़े होके बिगड़ने थे ना, उसकी नौबत नहीं आती। तीन किस्म के लोग हो सकते हैं आप सब में से। एक वो जो शुरू से किसी रिलीजियस फैमिली में पैदा हुए, किसी आलिम की आप बेटी हो सकती हैं, चचा होंगे आपके कोई आलिम, और कुछ नहीं तो एक बड़े अच्छे रिवायती दीनदार खानदान से आप हो सकती हैं। आपका ब्रॉटअप बहुत अच्छा हुआ, आपने कभी गाने नहीं सुने, आप कभी बेपर्दा बाजारों में नहीं घूमी, यानी घर का माहौल बड़ा रिस्ट्रिक्टेड और माशाल्लाह बड़ा प्रोटेक्टेड माहौल था। दूसरी आप में से, और आगे से फैमिली भी वैसी ही मिली, आपके पेरेंट्स ने बहुत अच्छे मर्द के साथ आपका निकाह किया, वो भी रिलीजियस थे, आप दोनों हस्बैंड वाइफ दीन को सीख रहे थे, तो बहरहाल एक बड़ा अच्छा लाइफ का स्टार्ट हुआ। और अब आपके वो बच्चे जिनको आपने शुरू से रखा है, ये बहुत बड़ा एक आपको आज मैं फ़र्क बताने वाली हूँ। यानी पहली किस्म आइडियल फैमिली, छोटी उम्र में आपने भी दीन सीखा, आपके हस्बैंड भी दीनदार घर से थे, और आपने अपने आने वाले बच्चों को बहुत अच्छा ब्रॉटअप किया और अल्हम्दुलिल्लाह हैप्पी फैमिली बन गए। सेकंड फैमिली आप में से सेकंड एग्जांपल उनकी होगी जो खुद तो वही है जो पहली वाली थी, लेकिन ससुराल मुख्तलिफ मिला। जो आपके घर का दीन था ना, आपके वालदैन का मासरत के साथ, वो रिवायती दीन था, उन्होंने शादी के वक्त अच्छा इंतखाब नहीं किया। ये उन घरानों में होता है जो दीन की रूह नहीं जानते, उन्होंने ये तक ना देखा कि लड़का शिर्क तो नहीं करता या नमाजें उसकी, कमाई ये कैफियत होती है। अब आप आई तो आपके लिए तो जमीन आसमान ही बदल गए। ये स्ट्रगलिंग फैमिली हुई, पहले तो आपको अपने हस्बैंड और अपने फैमिली के साथ मामलात में प्रॉब्लम्स आए, फिर अल्लाह ने आपको माँ बना दिया। अब वो बच्चा जो एक स्प्लिट फैमिली में हो, घर का आधा माहौल एक आधा दूसरा, ये उधर आ गया, ये भी प्रॉब्लम होती है।
इसमें भी आपको बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है, क्योंकि दादा दादी कुछ ऐसा देखने के नाम पे टीवी खोलते हैं तो बच्चे भी हैं घर में, और दूसरे देवर जेठ नंदों के बच्चे हैं तो उनका और माहौल है। ये है एक तीसरी प्रॉब्लम आपकी छोटे बच्चों के साथ। एक थर्ड एग्जाम्पल लीजिए, आप और आपके हस्बैंड वही थे जो माशरे में चल रहे हैं, और आपको दीन डिस्कवर हुआ 30+ एज में जाके, जब कोई 10-10 साल के बच्चे भी थे, कोई 10 का था, कोई 4 का, कोई 5 का, कोई ऐसा था। अब वो माएं और वो बाप जिनके बच्चे ऑलरेडी माशरे के रंग में रंगे जा चुके थे, बड़े बच्चे, ये है इस वक्त हमारे माशरे का एक बहुत बड़ा नासूर। हम जिस वक्त कुरान को पढ़ते हैं उस वक्त हमारे बच्चे बड़े हो चुके हैं या बड़े हो रहे हैं, हमने उनकी वो तरबियत नहीं की होती, और नुकसान वो होता है जो कि होता है। तो ये जो फैमिलीज के प्रॉब्लम्स है ना, लेकिन इस वक्त मैं आपको जनरल राय देती हूँ, यानी ये रिलीजियस प्रोस्पेक्ट्रम एंड पे रखती हूँ, लेकिन हकीकत है कि वालदैन बनने से जिंदगी मुकम्मल तौर पे तब्दील हो जाती है। एक लड़की औरत बन जाती है, एक वो लड़की जो इतनी गहरी नींद सोती थी कि माँ हमेशा उसको डांट के उठाती थी, वो बच्चे की एक हल्की सी आहट पे उठ जाती है ना। आप सब अपने वक्त को याद कीजिए, यानी लड़की से औरत बनने के लिए माँ बनना पड़ता है, जो मैं समझती हूँ। औलाद नहीं होती ना, या अभी बच्चे नहीं होते, तो मेरा नहीं ख्याल कि औरत बने की भी फीलिंग्स आती हैं, फितरी सी बात है एक। लेकिन जब एक लड़की माँ बनती है फिर उसके ऊपर बच्चे की तरबियत की भारी जिम्मेदारी आती है, ये है वो चीज जिसके बाद बहुत संजीदगी की जरूरत होती है। आपने अपनी जिंदगी जैसी भी गुजारी हो, अगर अब आपके घर में बेबी आ गया है, वो एक बड़ी प्यारी किताब है दारुसलाम की छपी हुई है, जब आप माँ बनने वाली हो, तो वो बुक में उन्होंने कुछ रिलीजियस एस्पेक्ट्स, कुछ रूहानी, कुछ जिस्मानी, तिब्बी तौर पे चीजों को जमा किया हुआ है कि माँ बनने से पहले इस बुक को पढ़ लीजिए। काफी अच्छी बुक है वो भी ना, सिंपल सी बुक है लेकिन अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हकीकत यह है कि किसी लड़की का माँ बनना और किसी मर्द का बाप बनना अल्लाह की तरफ से ये कैसे है? तिर्मिजी की एक रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, किसी बाप की तरफ से इसके बेटे के लिए सबसे बेहतर तोहफा ये है कि वो उसकी अच्छी तरबियत करे। माँ बाप के हाथ में बच्चा ऐसे होता है जैसे प्लेडो, उसके जो मर्जी बनाए और उसको ढाल दें, बच्चा भी माँ बाप को बिल्कुल गैर घड़ा हुआ मिलता है, कोरा कागज, सफेद पेपर, जो मर्जी लिख दीजिए। आप अपने बच्चे को एक जिम्मेदार इंसान बनाएं, अच्छा इंसान बनाएं, और उससे बढ़कर एक अच्छा मुसलमान बनाएं, या फिर आप उसको बिगाड़ दें, पूरा आपके इख्तियार में। आपके बच्चे की शख्सियत कैसी हो, आप उसको क्या करें? इमाम शाफी की तरफ एक वाक्य मनकूल है कि एक औरत उनके पास आती है और न्यू बॉर्न बेबी है उसके हाथ में, तो कहती है कि इमाम मुझे बताइए कि मैं अपने इस बच्चे की तरबियत कैसी करूं। तो उन्होंने बच्चे को देखा तो कहा कि माँ तुमने आने में देर कर दी। तो हैरान थी कि देर कैसे हुई, अभी तो ये पैदा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि अगर तुम इसकी अच्छी तरबियत करना चाहती थी तो तब आती जब ये तुम्हारे पेट में था, कि बच्चे की तरबियत का असर माँ के पेट। हजरत उमर फारूक के पास एक नौजवान बच्चा लाया गया, बूढ़ा बाप था उसके साथ, कहने लगा कि अमीरुल मोमिनीन इस बच्चे को बताइए कि बाप के क्या हकूक हैं, ये नाफरमान है। इससे पहले कि हजरत उमर उससे कुछ पूछते, उस बच्चे ने क्या कहा कि अमीरुल मोमिनीन मैं आपकी सब बातें सुनूंगा, लेकिन अब मुझे एक सवाल का जवाब पहले दे दें, और वो क्या है कि बाप होने के नाते इस शख्स की क्या जिम्मेदारी थी, या बेटा होने के नाते मेरे क्या हकूक थे। तो हजरत उमर ने सिर्फ तीन हक बताए थे। पहला हक ये था कि तुम्हें एक अच्छी माँ देता, फिर दूसरा हक ये था कि तुम्हारा अच्छा नाम रखता, और तीसरा ये था कि तुम्हारी अच्छी तरबियत करता। तो बच्चे ने कहा कि फिर रुक जाइए, मेरे बाप ने मेरे तीनों हक नहीं दिए, क्योंकि पहला हक उसने मेरा क्या मारा कि उसने मुझे एक अच्छी माँ नहीं दी, इसने एक मजूसी यानी फायर वर्शिपर, आग की पूजा करने वाली औरत से शादी की, मुझे अच्छी माँ नहीं मिली। इसने मेरा नाम ज्वाला रखा, और ज्वाला कहते हैं कीड़े को, ये जो जाले लगते हैं ना वही लफ्ज है, यानी बेईमानी सा नाम रखा, और अरबों में ऐसे नाम आम थे। तीसरी बात है कि चूंकि मेरी माँ गैर मुस्लिम थी तो उसने मेरी तरबियत अच्छी नहीं की। तो हजरत उमर ने उसकी ये बात सुनकर कहा कि ऐ शख्स इस बेटे को ले जाओ, कसूर इसका नहीं तुम्हारा। तो अफसोस के साथ कहूंगी, हिसाब किताब करने निकले थे कि कुछ लेकर आएंगे और हाथ से देना पड़ गया,
अफसोस के बाद कि आज हम अपने बच्चों के बिगाड़ का तذکرہ करते हैं। हम उनको महफिलों में भी ये सोच के ले जाते हैं कि जाकर जरा इनको बेइज्जत करें और शर्मिंदा करवाएं, और दर्स देने वाली या वाले के कान में कहें कि जरा इसको समझाएं। यदि अल्लाह का हक बच्चे ना दें तो इतना हमें गुस्सा नहीं आ रहा होता जितना वो हमारा हक ना दे तो आता है। तो आइए जरा तरतीब के साथ कुछ गलतियां जो बिल्कुल ह्यूमन बिहेवियर से मुतल्लिक है। मैं इस वक्त रिलीजियस पेरेंट्स और नॉन रिलीजियस की बात नहीं करूंगी। लेक्चर का जो ये वाला पार्ट है ना, ये सबके लिए है, मुस्लिम्स नॉन मुस्लिम, रिलीजियस नॉन रिलीजियस, प्रैक्टिसिंग या नॉन प्रैक्टिसिंग। याद रखिए कि एक बच्चे की तरबियत माशरे में एक अच्छे फर्द का इजाफा करेगी या उसके एक बुरे फर्द होने का इजाफा करेगी। आपकी मर्जी है आप क्या करें। ठीक है, जानते हुए नहीं लेकिन अनजाने में, लाइल्मी में, भोलपने में कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं बच्चों के माँ बाप से जिसकी वजह से बच्चों की पर्सनैलिटी क्रश हो जाती है। फ्यूचर में वो माँ बाप के लिए भी गलती का जरिया बनती है। उनमें से सबसे पहली गलती जो मैंने आपके लिए यहाँ नोट की है, तरबियत की 10 गलतियां जिनसे बचना जरूरी है। पहली गलती के दूसरों के साथ मवाजना करना। कुछ पेरेंट्स की ये आदत है और मैं माजरत के साथ कहूंगी ये हमारे देसी माँ बाप की बुरी आदत है। अक्सर अपने बच्चे को कहते हैं फुलां को देखें, वो भी आपकी उम्र का, उसके नंबर देखें कितने आए हैं, कितने अच्छे नंबर ले हैं, देखें वो कितना जहीन है। ये जुमले आप बोलते हैं। अच्छा, कभी कभी अपने ही दूसरे बच्चों से, यानी बड़े भाई से छोटे भाई का तकाबुल कर रहे होते हैं, बड़ी बेटी से छोटी का कर रहे होते हैं, आप घर में ही एक दुश्मन पाल रहे हैं। और मैंने ये सारी बातों के लिए ना, मैंने कुछ चीजों को स्टडी किया ना, तो एक यंग बच्चा कहता है कि मेरी माँ मुझे हर वक्त बड़े भाई के साथ इस तरह कंपेयर करती थी कि एक वक्त ऐसा आया था कि मेरा दिल करता था कि मैं छुरी लेके बड़े भाई का गला काट दूं। आप घर में दुश्मनी पाल रहे हैं, ये चीज आपके बच्चे को किल कर देगी जब आप अपने घर में करते हैं। दूसरी बात है कि आप दूसरों के बच्चों से रिलेट कराते हैं, बहन के बच्चे, सहेलियों के बच्चे, स्कूल फेलोस। तो यहाँ नोट कीजिएगा, नंबर एक, हर बच्चा एक मास्टरपीस है। कितने फ्रूट्स हैं आपके पास आजकल मार्केट में? कीनू, मौसमी, संतरा और फ्रूटर, एक जैसे चार फ्रूट मैंने बोले हैं। सच बताइए क्या चारों का एक ही टेस्ट है? चारों का जूस एक ही साइके का होता है? हालांकि ये सब सेम स्पीशी है। और अगर मैं कहूँ कि सेब और कीनू एक ही चीज है, केला और अमरूद, आपके बच्चे आपका फल है, फ्रूट्स हैं ये। एक हमने दरे कुरान किया था तो उसमें एक बारे में मैंने एक पूरा थीम दिया था कि बच्चे वो हमारे फल हैं, जिगर के टुकड़े हैं जो जमीन पर चल फिर रहे हैं। औलादुना अस्मारुना, हमारी औलाद हमारा फल है। तो पहली बात नोट कीजिए, आप मदर्स और पेरेंट्स से कहूंगी, हर बच्चा दूसरे से मुख्तलिफ होता है। आप सारी उम्र सेब को ताने देती रहे तो वो केला फिर भी नहीं बनेगा, आम नहीं बनेगा। क्या सारे फल आम बन सकते हैं? और अगर सारे फल आम बन गए तो फ्रूट चाट कैसे बनेगी? ये जो मिक्स फ्रूट चाट या मिक्स सैलड का तस्वूर है, ये क्या वैरायटी है? आपको बींग अ मदर और फादर अपने हर बच्चे को स्टडी करना चाहिए। मैं अक्सर बच्चों की तबीयत को या उनकी फितरत को मसख होता जब देखती हूँ ना, मैं कहती हूँ अल्लाह तूने कितने बेकदरों को औलाद दे दी। और मैं कह सकती हूँ कि अनजानपने में, भोलपने में, नासमझी में या कुछ भी मैं कह दूं, हमारी पर्सनैलिटी में से आधी से ज्यादा चीजें हमारे पेरेंट्स नासमझी की वजह से हमारी खत्म कर देते हैं। मैं एक मिसाल देती हूँ, कभी आपने सुना होगा कि अगर सेल या बैटरी जिसको आप कहते हैं, अगर अंदर ही छोड़ दी जाए ना, घड़ी में तो चलती है लेकिन जैसे मिसाल वेइंग मशीन है तो वो खत्म हो जाती है। कभी आपको ऐसी मशीन बंद करके रखे ना तो कहते हैं कि इसके सेल निकाल दें तो बच जाएगा, रखा रखे ना तो जाया हो जाती है। एक हमारी सिस्टर थी तो उसने बड़ी अक्लमंदी की, उसने कहा कि बाहर निकाल दूंगी ना, गोल छोटी सी बैटरी होती है तो गुम जाएगी, तो उसने उसको उल्टा किया और उल्टी करके उसी जगह बंद करके रख दी। समझ रहे, क्योंकि उसके पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं, या वो एक नेगेटिव पॉजिटिव था तो उसने सेल निकाल कर ना तो कहा कि अच्छा ऐसे तो जाया हो जाएगा ना, तो उसको उलट करके रख दिया। आपको पता क्या हुआ कुछ माँ बाप, वो सेल तो खराब हुआ, वो मशीन भी खराब हो गई। बिल्कुल इस मिसाल से समझिएगा, हैंडल विद केयर्स, दीज आर फ्रेजल्स। आप अगर माँ हैं या बनने वाली हैं, या अगर आपके अब यंग बच्चे हैं या ग्रोइंग बच्चे हैं,
आप उनकी पर्सनैलिटी को कभी दूसरों से रिलेट ना करें। बच्चों की उनकी कमजोरियां गनवाने से बेहतर है कि आप उसके पास बैठें। मैं साथ साथ सोल्यूशन भी देती जाती हूँ, इसकी मदद करें पढ़ाई को उसके लिए। मिसाल है, बड़ा भाई बहुत पढ़ाकू है, और अक्सर बड़े वाले पढ़ाकू होते हैं, सीधे भी होते हैं, कमगो भी होते हैं, दूसरा तेज होता है। जहर क्या लेटेस्ट मॉडल है ना, iPhone 3 जब आया था, वो और iPhone 15 का रिलेशन तो कोई नहीं है। और मैं अक्सर माओ को जब बच्चों के ऐसे शिकवे करते देखती हूँ, तो मैं उन्हें कहती हूँ कि अच्छा पैदा कर लेती, आपने पैदा किया है, अब बातें क्यों करती हैं, कभी ना करें, आपका बच्चा अंदर से खत्म होगा। मिसाल है, दूसरा बच्चा शरारती है बहुत, पहला चुप करके पढ़ता, आप उसको कोसती रहे, वो तो चुप करके पढ़ता रहता था, मैं उसको पेंसिल देती थी, वो तो हिलता नहीं था, अब वो क्या करेगा। अब आप देखिए, एक में वोल्टेज ज्यादा है, एक में कम है, तो जलेगा। आप जो बच्चा एक्टिव है ना, उसके लिए गेम्स की स्टाइल में पढ़ाएं, वो एक्टिव, उसको एक्टिव बनाएं, उसे एतमाद दें, उसे बिठाएं, वो सब कुछ कर सकता है, लेकिन डोंट कंपेयर। अच्छा, मैं अब साथ वादा तो नहीं करती आपसे, लेकिन बास खवातीन अपने शोहरों को भी इसलिए जाया कर देती हैं। वो मेरी बहन का मियाँ देखे, वो कैसा, वो आपने अपने बहनोई को देखा, वो आपने अपने भाई को देखा। जिंदगी में एक बात याद रखिएगा, कंपैरिजन किल कर देता है। अपने बच्चों का मुकाबला दूसरों से ना करें, कभी ना करें। इनकी कारकर्दगी को, इनके इल्म को बढ़ाइए, इनके सब वक्त गुजारें, इनकी मदद करें, आप देखेंगे कि आप उनको कॉन्फिडेंस दें। और अगर साथ ही माँ बाप के ताल्लुक की भी बात कर लूँ ना, क्योंकि बच्चों पे ये भी बड़ा गहरा असर डालता है, तो ये भी मैं आपको बता दूँ, अगर आपके हस्बैंड में कोई कमी है और आप ऊपर से उनको ये ताने मार रही हैं, वो और गुसीले हो जाएंगे, चिड़चिड़े हो जाएंगे। सब मर्द आपके बहनोई जैसे नहीं हो सकते, और सब मर्द आपके भाइयों जैसे भी नहीं हो सकते। अक्लमंद बीवी या अक्लमंद माँ वो है कि जो अपने मुकाबल पे जो भी रिश्ता है ना, उसकी पर्सनैलिटी को समझे। आप छोड़िए बाकी काम, बच्चों को पढ़े, कोई किताब ना पढ़े, बच्चे को पढ़े कि किस बात से खुश होता है। और इसमें पूरी पूरी वर्कशॉप्स मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पेरेंटिंग A to Z, हमने आज से शायद 5-6 साल पहले ये टॉपिक किया था, आज भी वेबसाइट पे मौजूद है। लेकिन पहली गलती तकाबुल है, कभी ना करें। और फिर वो तकाबुल हम कैसा करें, कि करें भी उसके दोस्तों से, नहीं करें। जिसके साथ आप तकाबुल करेंगे ना, आपका बच्चा उसका दुश्मन हो जाएगा, और उसको अपने रास्ते की एक रुकावट या एक रोड़ा समझेगा। आप उस बच्चे को बेहतरीन तरीके से रखिए। और हम तो बड़े होकर कंपैरिजन में दीन के नाम पे भी कंपैरिजन ही कर रहे होते हैं, तो ये अच्छी आदत नहीं। आगे चलते हैं, ताकि मैं एक दफ़ा गो थ्रू करा दूँ, एंड पे मैं सबको समअप करा दूंगी। दूसरी गलती जो अमूमन माँ बाप से होती है, वो क्या है कि अपने बच्चे को जिम्मेदारियाँ नहीं उठाने देते। मसलन बच्चे को हमेशा छोटा समझते हैं, ये तो भी छोटा है, मासूम है, ना समझ है, उन पे एतमाद नहीं करते। यानी आप खुद अपने ऊपर देखिए कि अगर आपका बच्चा आपको कुछ ऐसा काम कहे कि मैं कर सकता हूँ, आप कहते रहने दो, तुम क्या करोगे। छोटे और मासूम समझते हैं, हल्की सी भी जिम्मेदारी नहीं डालते, और बस तुम पढ़ो। और जो मैंने एक बड़ी अजीब चीज देखी है, माँ की बच्चे का बैग खुद उठा के स्कूल से आ रही है, गाड़ी से बच्चा बैग खुद नहीं निकाल रहा, नहीं नहीं ये गिरा देगा, ये उठा देगा, वो कर देगा। आप पता है कि जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं, वो कहते हैं कि बच्चों से छोटे छोटे काम कराने चाहिए, बच्चे माँ बाप का हाथ बटाएं, चलो तुम ये चीज़ उठाओ, चलो बेटा आप ये कुशंस उठाइए, बेटा आप ये उठाइए। इससे फ़ायदा क्या होता है, आप सब अपने माशरे में अपनी बहनों, खालाओं, फुफियों को देखिए, वो माएँ जिन्होंने अपनी बच्चियों को 5-6 साल की उम्र में अपने साथ लगा लिया, आज वो माएँ राज कर रही हैं, रानियां बनी हुई हैं और बेटियां काम करती हैं। आज के इस दौर में एक जो बहुत बिग प्रॉब्लम मैंने देखा है, जवान बच्चियां काम नहीं करती, आराम फरमाती हैं। माएँ जागती हैं जिस वक्त बच्चियां उस वक्त सोती हैं, सारी रात जागना और सुबह फिर फजर से पहले सोना और फिर 2-3 बजे तक सोना। घर में मेहमान आ जाए, आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, डॉक्टर आ जाए, कोई बीमार हो जाए, बच्चे को अपनी उठा सकते हैं, ये माँ बाप की गलती है। ये बच्ची को एक दिन में इसकी आदी नहीं हुई, ये माँ बाप की गलती है। आप जिम्मेदारियां नहीं देते उनको, आप ये सोचते हैं ये छोटे हैं, ये छोटी है,
देखिए आप सब इस बात की गवाह है ना, मेरा तो गुमान है आप में से अक्सर ने ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में परवरिश पाई होगी। घर में दादी भी होती थी, चची भी होती होंगी, किसी की बुफो भी होंगी जिनकी बाद में शादी हुई। बच्ची ऐसी सीख जाती थी। चाय बनाते थे आप अपने वक्त में मेहमानों के आने पे? अम्मी मेहमान के सामने बैठ कर हाथ से इशारे से क्या, ये थी चाय और ये क्या थे, बिस्कुट, और एक और शेप होती थी, ये समोसा था। मेहमान को पता भी नहीं लगता था, माँ पास बैठी इशारों में बच्चियां चाय पानी पिलाती थी। क्या जरूरत है कि कोई बच्चा अंदर कोने में घुसा रहे? आज माँ की दोस्तें आ जाएं या माँ की उम्र के लोग आ जाएं या बच्चों की पसंद ना हो उसमें या बच्चों को कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो कोई रिश्तेदार हो या दोस्त साथी अहबाब हो, बच्चे बच्चियां पास नहीं आते। और कभी पूछे ना कि अच्छा वो बच्ची घर नहीं है, मतलब कोई नाम भी ले लीजिए, आयशा घर नहीं, वो सो रही है, वो सब उसके पेपर बहुत है ना, वो सारी रात पढ़ती है। ये फातिमाएं और आशाएं और खदीजाएं अगर कोई इधर बैठी है ना तो हमें भी पता है कोई नहीं सारी रात पढ़ता, हम भी कोई नहीं थे पढ़ते। पहले तो खुद किताबों में पढ़ना होता था पहले दौर में, तो आज तो फोन हाथों में, वो पता नहीं क्या क्या पढ़ने लग जाए, फेसबुक पे एक दफा घुस जाए तो आपको तो भूल भुलैया मिल जाए। सुबह होने तक वापस आ जाएंगी तो बड़ी बात है, वो आधे खानदान को दोस्तों को मिलाएंगी फेसबुक पे और घर वालों का हाल भी नहीं है। तो आप सबको कहूंगी अपने बच्चों पे जिम्मेदारियां डालें। अब बेटियों के पर जिम्मेदारी क्या, आप क्यों उनको अंडर एस्टिमेट करते हैं? मैंने कल के भी लेक्चर में एक जुमला बोला था कि अगर आपका बच्चा या बच्ची 10 साल का है ना, आज एक कोट वर्ड ले लें, उनको बड़ा समझें, 10 साल के बच्चे से नीचे के बच्चे को +5 कर लें। यानी 9 साल का बच्चा है तो उसको 14 साल का समझिए, 8 साल का बच्चा है तो आप उसको 13 साल का समझें, ठीक है, 10 साल के बच्चे को आप चलिए 14 साल का समझ लें, और 10 से ऊपर 11 से लेकर ऑनवर्ड बच्चे को आप प्लीज प्लीज 7-8 साल बड़ा कर लें, और 15 साल की उम्र पे पहुंचने के बाद अपने बच्चे को 10 साल बड़ा कर लें। वक्त बदल चुका है, आपके दौर में 10 साल की उम्र में जो भोलपन था ना वो अब नहीं रहा, एक्सपोजर नहीं था, सादगी थी, भोलपना था, आज बदल गया है। आपके बच्चों को अल्लाह ने वो माहौल दिए, कंप्यूटर उनके हाथों में, सोशल मीडिया पे वो गूगल करते फिरते हैं, अपने बच्चों को बड़ा समझे, ये गलती करते हैं, मुन्ना है, बेटा है, छोटा है। मेरे साथ एक बड़ी दिलचस्प वाक्य आया, एक आप ही जैसी महफिल थी तो एक दर्स में औरतें आई हुई थी, तो जब लेक्चर पूरा हुआ तो आ गई मेरे पास, तो बड़ी खुश, तो कैमरा पकड़ के खड़ी हो गई, मैं आपकी फोटो ले लूं? मैंने कहा अस्तग़फ़िरुल्लाह आप क्या कर रही हैं? कहती नहीं वो मैंने अपने बच्चे को दिखानी है। मैंने कहा बच्चे को दिखानी है? अभी उस शहर में 2-3 और भी दर्स थे। मैंने कहा कल आप अपने बच्चे को साथ ले आइएगा, खुद ही देख लेगा। कहती मैं उसको ले आऊं? मैंने कहा क्या उम्र है बच्चे की? कहती 22 साल। अब मुझे बताया जिस बच्चे को आप 22 साल का बच्चा कहेंगी तो वो फिर उसकी शादी कैसे करेंगी 22 साल की उम्र में? ये गुड्डू है, ये पप्पू है, ये नन्ना है, ये बच्चा पता नहीं क्या, कुछ बच्चे नहीं है ये, आज का बच्चा कल का बाप। हम ये बहुत बड़ी गलती करते हैं। हमारे लड़के, मैं थोड़ी लड़कों की भी मदद कर दूं, आपके 15 साल के बेटे को, 15 ईयर्स ओल्ड बेटा है, सच बताइए क्या उसको सब्जी खरीदनी आती है, ग्रोसरी खरीद सकता है? जाओ बेटा कैप्सिकम लेकर आओ, जिसको शिमला मिर्च कहते हैं, नहीं ला सकता, उसको बासी कहीं नहीं पता, दुकानदार भी शुक्र करेगा कि चलो आया कोई लेके चला गया। तो जरूरत इस बात की कि बच्चों पे जिम्मेदारियां डाली है। तीसरी चीज पे चलते हैं, इसमें भी हम मुस्लिम पेरेंट्स और स्पेशली देसी पेरेंट्स बहुत इनसिक्योर्ड है, और वो क्या है कि बच्चों को नई चीजें दरियाफ्त करने की इजाजत नहीं देते। आप देखिए कि आपने अपने बचपन से लेकर आज तक देखा होगा कि घर में नया खिलौना आए, बच्चा फौरन उसको पकड़ के खोलना शुरू करता है, तोड़ता है, फोड़ता है, करता है ऐसा। खेल बच्चे का पसंदीदा मशगला होता है, दिलचस्प पसंदीदा होता है। अब वो जब उसको खोल रहे ना, वो असल में उसमें से देखना चाह रहा है कि ये काम कैसे कर रहा है। यहाँ अल्लाह से एक दुआ करते हैं कि बींग अ मदर, अल्लाह हमें हमारी खराबियां और हमारी कमियां याद दिला दे। लेकिन ये बहुत बड़ी बात है कि हम में से अक्सर लोग अपने बच्चों को रिस्क नहीं लेने देते। मैंने इसमें गोरों को बहुत आगे देखा है, 4 से 5 माह के बच्चे को केला पकड़ाकर उसके आगे मैट बिछा देती हैं और कहती हैं खाओ। मैंने जहाज में एक बाद में पूछा बच्चे की उम्र ना, लग तो वो माशाल्लाह कुछ 7-8 महीने का लग रहा था, घुपला मुपला, लेकिन माँ से पूछा तो उस तकरीबन 5 माह का था। उसने उस बच्चे के आगे ट्रे खोली, प्लास्टिक बिछाया,
केला खोल के दिया, वो फिर उसने जो खाया यकीन कर उसने एक कतरा जाया नहीं किया। हमारी माएं 10-10 साल का होने पे बच्चों के मुंह में निवाले डालती हैं। मैं ऐसे बच्चे को जानती हूँ जो बाप बन चुका है लेकिन अभी उसको निवाले मिलते हैं। फर्क पता क्या, पहले मामा मुंह में डालती थी, अभी भी डालती है। खुदा के लिए ऐसा ना कीजिए, बच्चों को बड़ा बने दीजिए। हम बच्चों को सवाल करने से रोक लेते हैं, आप उनके अंदर के तजस्सुस के मादे को गलत तरफ जाने की बजाय उसको अच्छा जवाब दीजिए। बच्चे जितनी चीजें तोड़ेंगे फोड़ेंगे उतना इंशाल्लाह उनको फायदा होगा। फिर आप देखिए कि हम उनको गलतियां नहीं करने देते, हालांकि ये एक बहुत बड़ी बात है कि हम सबसे ज्यादा अपनी गलतियों से सीखते हैं। फिर अगली एक और गलती पेरेंट्स से क्या होती है कि बच्चों पर अपनी राय और फैसले मुसल्लत कर देते हैं, पहले उनके पढ़ने के मामले में, फिर कैरियर में, फिर शादी में। हाफिज बनाना, अपने अधूरे अरमान बच्चों में पूरे करते हैं। माँ बाप की बहुत बड़ी गलती, लिख लीजिए कि जो मैं नहीं बन सकी है मैंने बच्चे को बनाना है। मुझे बड़ा शौक है मेरा बच्चा हाफिज हो, अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हर बच्चा हाफिज नहीं होगा। अपने बच्चों को डॉक्टर और इंजीनियर बनने पर मजबूर मत कीजिए, और ख़ास तौर पर बेटियों को चंद खास चीज़ों के साथ जोड़ देना। हम अपने पुराने ख्याल अपने बच्चों पर थोपने लग जाते हैं और नतीजा पता क्या होता है कि बच्चे परेशान होते हैं। ऐसे बहुत सारे बच्चों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बातें चीते चलती हैं तो वो कहते हैं कि हमारे माँ बाप ने हमें गलत चीज़ पर डाल दिया। चूँकि एजुकेशन हमारा फील्ड है तो बच्चों को माएँ हाफिज बनाने के लिए ले आती हैं। नहीं बनना था उसने हाफिज, उसमें एबिलिटी नहीं है, उसका इतना अटेंशन स्पैम ही नहीं है जितना हिफ्ज के लिए चाहिए होता है। फिर जब माँ बाप को बुला के काउंसलिंग की जाती है तो कहती नहीं, इसकी नानी की ख्वाहिश थी, इसकी दादी की ख्वाहिश थी, ये जब पैदा हुआ था तो हमने नियत की थी। अच्छी बात है, लेकिन अगर वो हाफिज नहीं बन सकता आप उसको इल्मी मैदान में आगे ले आइए। तो कभी बच्चों पे सख्ती ना करें, आप अपने बच्चों को किल कर देंगे। कोई बच्चा डॉक्टर बनने के लिए नहीं बना हुआ तो क्या वो नाकाम है? क्या सारे बच्चे डॉक्टर बनेंगे? नहीं बनेंगे। आप अपने बच्चों को काउंसलिंग के जरिए पहले परखें, फिर समझें, फिर उनको काम दें। इसी तरह बेटियों के साथ भी मामला हो जाता है। फिर इसी तरह एक और हमारी खराबी क्या है कि बच्चों के साथ बेजा सख्ती की जाती है या तो, या बेजा लाड़ किया जाता है। ये ऐसे है जैसे सी सॉ, बिल्कुल एक एज पे कभी दूसरे एज पे। ऐसा करने से बच्चों का एतमाद ख़त्म हो जाएगा, उनकी कारकर्दगी और कुव्वत फैसला मुतासिर होगी, वो कभी चूज़ नहीं करेंगे। मैंने देखे 12-15 साल के बच्चे खुद कपड़े नहीं निकाल के पहन सकते, अम्मी निकाल के देंगी। बेटियों को नहीं पता, चूज़ नहीं कर पाती। खरीदने में नहीं बच्चों को आपने कभी राय में शामिल किया होता। करना क्या चाहिए? नैरो करें। ये जो मैं आपको पॉइंट्स दे रही हूँ ना, ये आपको पेरेंटिंग ए टू जी में डिफरेंट टॉपिक्स के अंडर काफ़ी कुछ मिलेगा। टीनेजर बच्चों के साथ कैसे बात करें, उससे वाले बच्चों से कैसे डील करें, उसमें छोटे छोटे पार्ट्स में हमने इस टॉपिक्स को डिस्कस किया हुआ है, क्योंकि हमारे पास 2 दिन थे डिस्कस करने को। यहाँ बस मैं आपको जनरल बातें दे रही हूँ कि अपने बच्चों को फैसला करने दें। बड़ा फैसला नहीं, 2 चीज़ें चूज करके कि बेटा बाप इसमें से चूज कर लो। हम कहीं गए, हमारे साथ एक बच्चा था, तो जब उन्होंने कुछ सर्व किया ना तो डिस्पोजेबल ग्लास थे वहाँ, तो बच्चे ने पूरा स्टैक पकड़ लिया 10-12 ग्लास। ये तो मैं लूंगा, ये तो मैं घर लेके जाऊंगा। तो माँ भी शर्मिंदा हो रही थी, तो जो मुखोस थी उसने कहा नहीं नहीं मना नहीं करें। तो मैं भी पास, कहने का मैं ये सारे लूंगा। तो मैंने उसमें से ना 2 ग्लास निकाले, मैंने बोला कि आपने बेटा एक लेना है, ये 2। तो बच्चे ने जल्दी से 2 पकड़ के 2 ले लिए, वरना वो 12 ले रहा था। मैंने क्या किया, उसको चॉइस दी, वरना मैं उसको कहती आपने एक ही लेना है या आपने 2 ही लेने हैं, तो रोता। तो ये साइकिक चीज़ें हैं, बच्चों पे बेजा सख्ती नहीं करनी चाहिए। बच्चों की जो शुरू की उम्र है ना 8-7 साल से पहले की, इसमें आप उनको उनकी मर्जी करने दें लेकिन कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में, वरना याद रखिए कि बच्चों के अंदर से एतमाद ख़त्म हो जाएगा, उनकी कारकर्दगी और उनका कुव्वत फैसला जो है वो कम भी होता है, वो डरे समय रहेंगे। कभी बच्चों से बात करें वो डर जाते हैं, कहते पता नहीं, अम्मी को पता है, अब्बू को पता है। अब्बू का नाम सुन के बच्चे कोनों में घुस जाएं, नहीं जी वो रिस्पेक्ट बड़ी करते हैं, शख्सियात खराब हो जाती हैं। याद रखिए कि दुनिया का सामना करना है इन बच्चों ने, कल आप नहीं होंगे, आप हैं, इनको गलतियां करने दीजिए, गिरेंगे उठ जाएंगे, लेट देम ट्राई। गलती होगी तो ठीक काम भी करेंगे, और वरना सारी जिंदगी पीछे चलेंगे। फिर आपने एंड पे कहना थले लग गया, पीछे लग गया। बहुत लाड करेंगे तो सरकश होंगे, ये बहुत बड़ा फितना मैंने आज देखा है। चूंकि नेमतों की फरावानी है, टीवी के इश्तेहारात, कहीं चिप्स और कहीं बिस्किट और क्या क्या स्नैक्स दिखाते हैं, बच्चों की हर बात मत मानिए, जिद्दी हो जाएंगे, बदतमीज हो जाएंगे और खुद सर हो जाएंगे।
फिर इसी तरह से एक और बहुत बड़ी गलती है, बचपन में ही बच्चों को असूल और कवानीन का पाबंद नहीं करते, हदूद का तय्यन नहीं करते। आप ये लिख लीजिए कि हदूद का तय्यन कीजिए, लेट देम द लिमिट्स। बेटा आप इससे आगे नहीं जा सकते, आप ये कर सकते हैं और आप ये नहीं कर सकते। इससे इंशाल्लाह सही और गलत का फर्क उनको पता लगेगा। फिर एक बहुत बड़ी गलती हम करते हैं, उनकी बदतमीजियों पे हंसते हैं, फिर सबको सुनाते हैं इसने ये किया, वो एक्शन रीप्ले करते करते उस बच्चे को पक्का करा देते हैं उसी चीज में। फिर कभी गलत हरकत की तो नजरअंदाज किया, वहां चुप कर जाएं, घर आके उसको कमरे में अकेले बैठकर समझाएं। कभी अपने बच्चों को दूसरों के सामने मत शर्मिंदा करें। आपके बच्चे का दोस्त एक आम बच्चा होगा, उसके लिए वो प्राइम मिनिस्टर से भी बड़ी पर्सनैलिटी है। आपकी बच्ची की सहेली आपके लिए कुछ नहीं है, पर आपकी बच्ची के लिए वो दिन रात के उसके ख्वाबों में बसने वाली शख्सियत है। कभी बेइज्जती ना करें। एक बच्चे ने कहा कि मेरे अब्बू हमेशा तकाबुल करते थे, जब मैं पैदा हुआ तो मेरी शक्ल को दूसरों से कम कहते थे, फिर जरा मैं बड़ा हुआ तो मैं स्कूल में गया तो मेरे ग्रेड दूसरों पे कम करते थे, फिर जब मैं बड़ा हुआ और मेरी शादी हुई तो मेरी बीवी को दूसरों से कमतर समझते थे, फिर मेरे बच्चे हुए तो वो मुझे सुस्त और निकम्मा कहने लगे, हत्ता कि मेरी बीवी के सामने मेरी बुराई करते हैं। यकीन कीजिए कि अपने बच्चों को, शादीशुदा बच्चों को आप तंग नहीं कर सकते, वरना वो आपसे दूर हो जाएंगे। हल क्या कि बच्चों को इस्लाम सिखाइए, इस्लाम उनको सब सिखाएगा। हजरत उमर फरमाया करते थे कि अपने बच्चों को कुरान सिखा दो, कुरान उनको सब कुछ सिखा देगा। छोटी उम्र से बच्चियों को हया का आदि रखें, ये एक माँ बाप की गलती है। छोटी बच्चियों को ऐसे कपड़े पहना देते हैं जिसमें आप उनको बड़े होके नहीं देख सकते, फिर आप कहते हैं ये टाइट्स पहनती है, इसके घुटने खुले हैं, इसके शोल्डर्स खुले हैं, कपड़े ऐसे हैं। अब वो आदि हो चुकी है, उसकी हया खत्म हो गई है। कल जो नहीं देख सकते आज उसका रास्ता ही ना दिखाए, निप दईवल इन द बर्ड। फिर अखलाक, आदाब, मैनर्स, प्यार करना, मोहब्बत सिखाना। फिर एक और बहुत बड़ी खराबी देखी गई है कि बच्चों को ओवर सेंसिटिव कर देते हैं, हसास। कुछ लोग इतना इस एहसास कमतरी में जाते हैं, नो आई एम सो सेंसिटिव। पहले तो अपने बच्चों से ये सेंस निकालिए। आपको पता है कि सो सेंसिटिव होने का मतलब क्या है? पिटी फीलिंग। जो सेंसिटिव लोग होते हैं वो कभी अल्लाह के काम नहीं करते, वो अल्लाह की मर्जी का बनते ही नहीं, वो सेल्फ सेंटर्ड बने रहते हैं। छोटी छोटी बातों पे बच्चों को आप पॉइंट आउट करेंगे या भेजा उनके नखरे उठाएंगे, बच्चे मगरूर हो जाएंगे। असल बात है कि बच्चों के अंदर जज्बात की कदर सिखाएं, नानी के, दादी के, घर वालों के खिदमत करना सिखाएं। एक और गलती लिखे, आज के पेरेंट्स की कॉमन गलती, खिदमत करना नहीं सिखा रहे तो दुआएं भी नहीं ले रहे बच्चे। पहले घर के बुजुर्गों को बच्चे दुबाते थे, उनके पास बैठते थे, उनको वक्त देखते थे। अब आपने चार मासियां रख दी, आप अच्छे बेहतरीन खाने दवाइयां भी देंगे, लेकिन बूढ़े दवाइयों से नहीं ठीक होते, मशीनों से, दबाने वाली चीजों से बूढ़ों को फायदा नहीं होगा। आपने बच्चों को दुआएं दिलवाइए, खुद भी और बड़ों के भी दुआएं। फिर इस तरह माँ बाप का बच्चों के सामने झगड़ना खुद, ये तो एक बुरा इशू है। बहुत सारे बच्चे सिर्फ इसलिए टूट जाते हैं कि माँ बाप के हालात ठीक नहीं थे। कभी अपने इख्तलाफात को, चाहे आपके ससुराल से हैं चाहे शौहर के साथ है, बच्चों के सामने डिस्कस ना करें, बुरा ना कहें एक दूसरे को, वरना पता क्या होगा कि आज बातें बुरी हो रही हैं कल हाथ उठेंगे। बच्चे को मारना, कई लोगों को देखा गया शादीशुदा बच्चे तक को भी हाथ लगा देते हैं, बहुत अंडर एस्टिमेट हो जाते हैं, मुजरिम तक बन जाएंगे। फिर एक और बहुत बड़ी खामी हमारे कल्चर में, बच्चों की राय नहीं लेते या फिर सब कुछ उनसे ही करते हैं। पहले दौर में माँ बाप बच्चों को अदब सिखाते थे और बच्चे माँ बाप से दबके रहते थे, आज माँ बाप बच्चों से डरते हैं। किसी ने एक बड़ी अच्छी बात भेजी कि अगर माँ बाप से ज्यादा बच्चे कमाने लग जाएं, यानी वो बच्चे जिनकी कमाई अब माँ बाप खा रहे हैं, मसलन इस पे इंशाल्लाह एक और लेक्चर में फर्क रखूंगी कि बच्चे जब तक आपके अंडर होते हैं तो उनके साथ क्या मामला करना चाहिए, बच्चों के साथ तजस्सुस करना है नहीं, उनके सेलफोन आप देख सकते हैं कि नहीं, या आप उनके कमरे में कभी उनकी अलमारी चेक कर सकते हैं कि नहीं। और दूसरी सूरज यह है कि बच्चे अब बड़े हो चुके हैं, इंडिपेंडेंट है, दोनों का फर्क नोट कीजिए। जब औलाद दुनिया की दौलत से अमीर होती है तो माँ बाप डर डर के बात करते हैं उनसे क्योंकि औलाद नाराज ना हो, लेकिन जब औलाद ईमान की दौलत से अमीर बन जाए तो औलाद डर डर के माँ बाप से बात करती है कि कहीं माँ बाप नाराज ना हो।
आज मैं अपनी बात इस बात पे पूरी करूंगी कि हम किस कैटेगरी में आते हैं। क्या मैं अपने बच्चों की राय का एहतराम करती हूँ इतना कि अल्लाह रसूल की बात पीछे कर दूँ? आज हमारा एक बच्चा अल्लाह रसूल की नाफरमानी करने पे हमें मजबूर कर सकता है, खास तौर पे खुशियों के मौकों पे। एक खानदान के फर्द को खुश करने के लिए हम अल्लाह रसूल को नाराज कर सकते हैं। फिर इसी तरह से आप देखिए कि जब हम बच्चों का मजाक उड़ाते हैं, बाज़ दफ़ा उनकी किसी ऐसी चीज़ को जो बचपन में कभी हो गई उससे भी उनका नुकसान होता है। और सबसे बड़ी बात, कॉल और फेल का तजाद, बच्चों के सामने वो कहना जो करते नहीं, लिमा तकूलून मा ला तफ़अलून, कबुर मक्तन इंदल्लाहि अन तकूलू मा ला तफ़अलून। खुद झूठ बोल रहे हैं और बच्चों को कहते हैं झूठ ना बोलो, खुद नमाज नहीं पढ़ रहे बच्चों को कहते हैं नमाज पढ़ो, खुद सादा कुरान नहीं पढ़ते और बच्चों को कह रहे हैं कि आप हाफिज बन जाओ, खुद दुनियादार हैं और बच्चे को दीनदार कहते हैं। नहीं, तो अल्लाह ने आपको मुझे ये सिखा दिया है। अब सिर्फ चंद दो तीन मिनट में आपको एक चेकलिस्ट देने लगी हूँ कि फिर हम अपने बच्चों में जब कोई गलत चीज देखें तो उसकी सलाह ना करें, छोड़ दें उनको, नेट पे जिधर जा रहे हैं जाएं। तो गलतियों की सलाह कैसे करें? नंबर एक, बच्चों के मिजाज को पहचानिए। कोई प्यार से मानते हैं, कोई गुस्से से मानते हैं, पहले अपने बच्चे का टेम्परेचर चेक करें। दूसरी बात है, अच्छे काम पर उनको शाबाश दें, इनकी मेहनत पे दाद दें, दूसरों से मुकाबला और मवाजना ना करें। और अगर कोई गलती इनसे हो जाए तो माफ़ कर दीजिए। हजरत यूसुफ और याकूब अलैहिस्सलाम और उनके भाइयों की मिसालें मौजूद हैं। किसी भी काम से पहले उनको अच्छी तरह से समझाइए और अपने बच्चे के अंदर छुपा हुआ टैलेंट, उसकी स्किल्स को डिस्कवर करें, उसकी अच्छाइयों पे नज़र रखें। फिर अपने बच्चों को खिदमत खल्क के तरीके सिखाइए। ये तो बड़ा खूबसूरत टॉपिक है, कभी इस पर तफसील से बात करेंगे। बच्चे अल्लाह की नेमत, इनकी कदर कीजिए। इन शॉर्ट, प्यार, इज्जत, एतमाद और वक्त दीजिए। ये चीज़ें आपके बच्चों को एक अच्छा शहरी बनाएंगे। अब आखिरी सवाल जो आपके जहनों में होगा कि हम अपने बच्चों की सही तरबियत नहीं कर सके, अब वो बड़े हो गए, अब क्या करें? माफ़ी मांगें। आज जाकर घर में मुनासिब मौका देकर अपने टीन एजर बच्चे और बच्चियों को साथ बिठाएं और उन्हें बोलें कि बेटा, मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, मैंने आपकी अच्छी तरबियत नहीं की, या मैंने आपका हक नहीं दिया, मैंने आपको वो कुरान का पैगाम नहीं दिया जो देना था, आओ हम मिलकर काम शुरू करते हैं। यकीन करें, इस एक्टिविटी के बाद जवान बच्चों को रोते हुए देखा है। अल्लाह ताला आपकी और मेरी इसलाह फरमाए, हम अपने बच्चों की भी इसलाह कर सकें। आखिर में आप सब मेरे साथ एक दुआ ऊंची आवाज में मांग लें, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ऐ अल्लाह, हमारी औलादों और हमारे शौहरों और बीवियों को हमारी आंखों की ठंडक बना और हमको परहेजगारों का इमाम बना। ऐ अल्लाह, हम तुझसे दुआ करते हैं कि हमें अपने औलादों की कदर की तौफीक अता फरमा, हम अपने बच्चों के जज्बात को मजरूह ना करें। ऐ अल्लाह, हमें इस बात की तौफीक दे कि हम अपने बच्चों को दूसरों से कंपेयर ना करें, हम उनको किसी भी एहसास से महरूमी में ना डालें। या अल्लाह, हमें अपनी जवान बच्चियों को अपने साथ लेकर चलने वाला बना। या अल्लाह, हमें अपने वक्त को बेहतरीन तरीके से तीन हिस्सों में बांटकर अपने हर बच्चे को वन बाय वन कम से कम 15 मिनट रोज देने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हमें अपने बच्चों के दिलों की जो दुख है, कोई परेशानी है, उसको सुनने वाला बना। हमें अपने बच्चों के साथ फ्रेंडली बना, फ्रेंड्स नहीं। या अल्लाह, हम उनके साथ ऐसे बेतकल्लुफ ना हों कि वो हमारी बात भी ना माने और वो हमसे इतना भी ना डरें कि कहीं वो अपने दिल की बातें ना कह सकें। और सबसे बड़ी बात, कम्युनिकेशन गैप अल्लाह ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला बैरियर्स को ब्रिजेस बना दे। हमारे बच्चों के जहनों की जो उलझी हुई डोरियाँ हैं, या अल्लाह उनको सुलझा दे। या अल्लाह, इस दौर के जो फितने हैं जिनसे ये बच्चे गुजरते हैं, या अल्लाह हम माँ बाप को उनको समझने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हमें तौफीक दे कि अपने बच्चों पे चीखें नहीं, चिल्लाएं नहीं, उनको धमकाएं नहीं। या अल्लाह, हम अपने बच्चों के बहुत ज़्यादा लाड ना करें।
या अल्लाह हम उनके स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटी के माहौल को नज़रअंदाज ना करें। अगर हमने उनको ऐसी जगहों पर डाल ही दिया है तो या अल्लाह फिर हमें उनके साथ बैठ कर काउंसलिंग करके उनकी बेहतरीन तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, और या अल्लाह जो हम अपनी पिछली ज़िंदगी में कमियाँ कर चुके उस पर हमारे बच्चों के भी दिलों में नरमी डाल दे और हमें भी तौफीक दे कि हम मिलजुल कर अपनी उन सारी चीज़ों की इसलाह फरमाएं। जितनी भी साथी बैठी हैं इन सब के बच्चों को इनकी आंखों की ठंडक बना दें, और या अल्लाह जो बिन ब्याह हैं उनके नेक जोड़ मिला दें, और या अल्लाह जो नमाजी नहीं उनको नमाज की तौफीक अता फरमा, और या अल्लाह हमें इस बात की तौफीक दे कि हम अपने दुनिया से जाने से पहले पहले अपने बच्चों की नेकियों को देखें और हम खुशी से रो पड़ें और इससे हमारी आंखें ठंडी हो जाएं। हमारे बच्चों के हाथों में कुरान हो, उनके सीनों में कुरान हो, उनका अदब और अखलाक बेहतरीन हो। या अल्लाह हम ये जो गलती करते हैं ना कि अपने बच्चों को कोई गलती ही नहीं करने देते, हमें इससे बचा, क्योंकि बच्चे भी और बड़े भी गलतियों से सीखते हैं। और या अल्लाह एक ख़ास चीज़ जो मैंने जिक्र नहीं की, मनी मैनेजमेंट। हम अपने बच्चों को पैसे जमा करने या खर्च करने का सलीका नहीं सिखाते, जिसकी वजह से जब उनके हाथ में पैसा आता है तो वो बेकारियात में डाल देते हैं। हमें अपने बच्चों को माली मामलात की भी समझ बूझ अता फरमा, और अगर जहाँ कभी हमारे बच्चे पे कोई ज्यादती करे तो हमें उसके हक में खड़ा होने वाला बना, और उनको कामयाब तरीन लोगों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम के उसवे हसना पे चलने की तौफीक अता फरमा। उनके दिमागों पे सिर्फ पढ़ना और पढ़ाना नहीं बल्कि उनकी ज़िंदगी के बेहतरीन तरीके भी सिखाने वाले में शामिल कर दें। और या अल्लाह हमें अपने बच्चों के साथ इतना प्यारा ताल्लुक दे दे कि वो सोशल मीडिया और इस तरह नेट और फ़ोन पर ज़्यादा वक्त गुजारने की बजाय हमारी कंपनी में बैठना पसंद कर लें। या रब्बी लकल हम्द कमा यंबगी लिजलाली वजहिका वअज़ीम सुल्तानिक। आज की महफिल में जिसने एक लफ्ज़ से भी हाथ डाला, जान से, माल से, वक्त से, या अल्लाह उनका ये कबूल फरमा और हम सब को इससे बेहतरीन फ़ायदा उठाने वाला बना दे। जज़ाकुमुल्लाह खैर।